हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। पहले भी मैंने एक वीडियो शेयर की थी आपके साथ मटर की। आज मैं लेके आई फूल गोभी। ये हम फूल गोभी कैसे तैयार करते हैं ये देखिए। ये पहले पनीरी लगाई थी, उसके बाद ये खेत में लगाई गई। अब हम इसकी गुड़ाई कर रहे हैं। गुड़ाई करके ये ग्रोथ लेगी। अभी इसमें स्प्रे की है। इसमें एक कीड़ा ही होता है, कीड़ा लग गया है, इसलिए इसमें स्प्रे की है अभी। उसके बाद इसमें खाद डालेंगे जैसे ही गुड़ाई करके फारिग हो जाएंगे। ये देखिए, जितने भी खेत में ये खेत दिख रहा है आपको, इसमें पूरे में फूल गोभी लगी हुई है। ये देखिएगा, इसमें भी यही होता है। जैसे हम गुड़ाई कर रहे हैं इसकी, मिट्टी नीचे वाली मिट्टी ऊपर लाते हुए मिट्टी नीचे ले जाते हैं। इससे क्या होता है कि इसमें नमी बनी रहती है। और जैसे हम खाद डालेंगे, गोबर डालेंगे, तो इसमें उससे ये बड़ी होगी, ग्रोथ करेगी। ये देखिए, ये देखिए, ये पहले बहुत छोटी थी। जब इसमें ये जैसे ये मिट्टी है, जब इसकी गुड़ाई की तो ये मतलब काफ़ी बड़ी होगी। उसके बाद पहले काफ़ी छोटी थी। अब इसमें जब खाद पड़ेगा तो उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करेगी। ये देखिए, काफ़ी दूर लगती है ये, और थोड़ी हमने नज़दीक लगाई हुई है। कभी कभी क्या होता है ना कि इसमें जो बीच में एक्स्ट्रा लगी है, कई बार ख़राब हो जाए तो बहुत गैप पड़ जाता है, तो इसलिए हम थोड़ा नज़दीक लगाते हैं। क्योंकि यहाँ पे थोड़ी तो पानी की भी कमी रहती है। हमारे यहाँ बारिश नहीं हो रही आजकल, भी फरवरी आ गया, ना कोई बर्फ़ ना बारिश। तो वही है कि अगर बारिश नहीं होगी तो पानी भी कहाँ से होगा, पानी नहीं होगा तो फिर फसलें भी कैसे आएगी। ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये देखिए, ये इसमें गुड़ाई करके ये वाली पत्तियाँ दोबारा आ जाएगी। ये वाली पहले 2 ही पत्तियाँ थी, 2 के बाद एक जो 6 पत्तियाँ आ गई देखो। और ये इसमें ये इसी तरह पत्ती पे पत्ती आता रहेगा, और ये बड़ा हो तो फिर उसमें फूल गोभी तैयार होगी। पहले इतनी सी होगी, फिर इतनी, बहुत बड़ी हो जाएगी। मैंने आपको कहा था हमारे यहाँ बहुत सारी सब्जियाँ उगाई जाती है। फूल गोभी है, धनिया है, अभी हमने शिमला मिर्च की पनीरी डाली है। धीरे सब चीज़ें तैयार हो रही है। ये देखिए, जितना भी आपको एरिया दिखाई दे रहा है, ये सारा फूल गोभी ही लगी हुई है इसमें। ये देखिए, ये जितना भी एरिया दिखाई दे रहा है, जहाँ नीचे जाली लगी हुई है वहाँ भी ये सारे में गोभी लगी हुई है। देख सकते हैं अब किसान कितनी मेहनत करता है। इतनी धूप में भी गुड़ाई चली हुई है, मशीनें लगाई हुई है कि बारिश तो होगी नहीं, तो खुद ही करना पड़ेगा। चलिए ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताया जाएगा मटर के बारे में। हमने उस दिन गुड़ाई की थी ना, कितना बड़ा हो गया वो मटर। ओके देन, बाय।